हेलो एवरीवन, आप सभी लोग कैसे हैं गाइस। मैं फिर से लेकर आ गया गाइस एक न्यू गिटार रिव्यू लेकर। ये नया मॉडल है गाइस, फेंडर CD60 V3 ग्रिड मॉडल। ग्रिड फेंडर CD60 ग्रिड V3। ये देखिए इतना ग्लॉसी कर रहा है। ये साइड से ऐसा दिखता है गाइस। यहाँ पे स्ट्रैप लगाने के लिए दिया हुआ है गाइस। इस साइड से आप दिखा रहा हूँ, सामने से दिखा रहा हूँ गाइस। जस्ट लुक एट दिस गिटार, सो गॉर्जियस, सो ब्यूटीफुल। फेंडर का गिटार भी बहुत अच्छा होता है गाइस। ये देखिए पीछे लिखा हुआ है गाइस UK क्राफ्टेड। पीछे पूरा ग्लॉसी फिनिश दिया हुआ है, मतलब आप खुद को भी देख सकते हैं, इतना ग्लॉसी दिया हुआ है गाइस। सामने यहाँ पे स्ट्रमिंग गार्ड, यहाँ पे स्ट्रमिंग गार्ड। ये गिटार उन लोगों के लिए है गाइस जो गिटार बजाते बजाते गाना गाता है। इस गिटार का बेस बहुत ही लाउड है, बेस भर भर के दिया है गाइस, आप देख ही सकते हैं। भर के गिटार में ना बेस है गाइस। अब साउंड तो बहुत ही लाउड है गाइस। ये प्योर एकॉस्टिक है गाइस। यहाँ पे कोई इक्वलाइजर का कोई मतलब नहीं दिया हुआ है इस मॉडल पे। ये प्योर एकॉस्टिक है गाइस। ये गिटार मुझको बहुत ही प्यारा लगा गाइस। इसका साउंड इतना प्रीमियम आया है ना गाइस, इस प्राइस रेंज में इतना बेस्ट गिटार। और एक गिटार आता है CD60S, इसके ऊपर का मॉडल और एक गिटार है CD60 SCE, वो इक्वलाइजर वाला है गाइस, वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। तो ना इस प्राइस में ये गिटार बहुत ही बढ़िया लगा। ये अप्रॉक्स अभी तो 16,500 प्राइस है। और हम तो कोलकाता में रहते हैं, हमारा पड़ा था अप्रॉक्स इस गिटार का प्राइस 14,500। कभी कभी ऑफर में ऑनलाइन पे आप bajao.com में या अमेजोन में आपको ये 13,000 में भी मिल सकता है, आप कार्ड ऑफर लगा के भी। चलिए वीडियो को क्लोज करते हैं और साउंड है इसको आप चलिए।
शॉर्ट्स में बजाया है गाइस आप लोगों के लिए गाइस। गाइस इस गिटार का साउंड आप लोग गाइस कैसा लगा ज़रूर कमेंट में बताना। मुझे तो इस गिटार को इस प्राइस में बहुत ही बढ़िया लगा। और ये देखिए गाइस अंदर फेंडर का जो लोगो है वो स्टिकर दिया हुआ है। ये फेंडर क्लासिक डिज़ाइन लिखा हुआ है। इस डिज़ाइन इन द यूएसए लिखा हुआ है गाइस। गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। नेक्स्ट नया जो गिटार बेस्ट आएगा वही मैं रिव्यू पे लेकर आऊँगा। तब तक के लिए बाय बाय गाइस। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना गाइस और लाइक एंड शेयर। ओके बाय।